नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का फिर से नई वीडियो पे स्वागत है। किसान भाइयों, आप सभी के लिए बहुत ही सस्ता न्यू हॉलैंड 3032 ट्रैक्टर लेकर आ चुके हैं। किसान भाइयों, अगर आप एक सेकंड हैंड न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर की तलाश कर रहे हैं तो आज से आपकी तलाश ख़त्म होती है, क्योंकि आप सभी के लिए बहुत ही सस्ता ट्रैक्टर हम लेकर आ चुके हैं। आप सभी किसान भाई वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही में बेल आइकन को भी ऑल पे सेट करें। किसान भाइयों, ये जो ट्रैक्टर है न्यू हॉलैंड का सेकंड हैंड ट्रैक्टर है। अगर हम इस ट्रैक्टर के मॉडल की बात करें किसान भाइयों, ये ट्रैक्टर 2014 मॉडल है। और किसान भाइयों, खास बात यह है कि ये ट्रैक्टर आप खरीद सकते हैं उत्तर प्रदेश ज़िले में अमरोहा है। और किसान भाइयों, अगर आपको ये ट्रैक्टर खरीदना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट करके मालिक का नंबर लेना है और ट्रैक्टर खरीदने जा सकते हैं। वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।